असलाम लेकुम आज हम बनाएंगे फ्रेंश टोस्त और हमारे फ्रेंश टोस्त को एक शाही टेस्ट देगा जिसकी वजह से यह फ्रेंश टोस्त नो हैं नॉर्म बल्कि двनकर जाएंगे भृण जबदस भन कर तीयार होते हैं इस तरह से अब डालेंगे इसमें 2 टेबल स्पून दूद और इसी के साथ 1 टेबल स्पून या फिर टेस्क अकॉर्डिंग पर सिवी शकर डाल देंगे एक टीजपून वनीला एसेंस डाल देंगे और यह ड्राइफ रूट्स हैं एक टेबल स्पून लिये वे हैं मैंने तो मैं दो हिसा डाल दूँगी थोड़े से बचा लूँगी गार्णिशिंग के लिए और यह हैं बादाम यह भी मैंने एक टेबल स्पून लिये हैं फाइन चॉप करके थोड़े से इनको भी मैं बचा लूँगी अब यह वन थर्ड कप के करीब है खोया यानि की मावा तकरीबन 80-90 ग्राम है यह अगर आपके पास खोया नहीं है तो मिल्क पॉड़र से भी आप यह फ्रेंटोस बना सकते हैं उसके लिए आपको वन थर्ड कप के करीब मिल्क पॉड़र लेना है एक से दो चमाच दूट डालकर उसका घाड़ा गोल बना लिजगा और इस पॉइंट पर खोय के जगा पर आप वो मिक्षर डाल दीजगा मिल्क पॉड़र का कोई को अच्छी तरह से मिक्स कर लिना है जितने भी लंच तिक रहना कोई कि यह था से घुल जयाए तब तक आम अच्छी तरह से पहेट लेंगे जब कुछ अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम ब्रेट के सलाईसेзд लेंगे जतना मिक्स्यर है इसमें तीन से चार ब्रेट के सलाईसेद लगेंगे इसको अच्рат से सिसमें डिप करेंगे बहुत तेरी नहीं चोलना है बस डिप करियो और निकाल लीज외 और थोड़ा सा खोया वगयर इसको पर इस तरह से डालेंगे जिससे कि इसका प्रॉपर टेस्ट आएगा इस तरह से स्लाइस अच्छे से डिप हो चुका है उधर मैंने पैन में थोड़ा सा देसी घी गरम कर लिया है आप चाहे तो बटर भी यूज़ कर सकते हैं और जब घी अच्छी तरह से गरम हो जाएगा हमें इसमें डाल देना है अपना स्लाइस और अब हमें इसको फ्राइक कर लेंगे जब तक अच्छा सा कलर नहीं आ जाता है और अगर जरूरत महसूस हो तो थोड़ा सा मिक्षर उपर से भी डाल देंगे जिससे कि खुब अच्छा सा टेस है अंडबी अच्छी तरह से पक चुक का है और बस हमारा फ्रैण्टोस बन का 술 बाकई के सारे फ्रैंड्टोस थे रिडि कर लेंगे जितना मिक्शर है इसमें हमारे 3-4 ब्रेट के इस लाइस य 2004 बैट के अच्छा बड़ा पर के यह Clerkय काप्त देंके ठूब वाइन ऊग बहुत अच्छे बनते हैं और बहुत अच्छे बनते हैं क्योंकि आपको पता है मुझे हमेशा आपकी फीडबैक्स का इंतजार रहता है और अगर रैसेपी पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्स्राइब काना मत भूलिएगा थैंक्स वर वचिंग विड्यो आलाएफ इजetus